तो दोनों ही अच्छे कैपेसिटर है, दोनों ही फ़ैन के लिए बेस्ट कैपेसिटर है, मगर दोनों में से बेस्ट विनर कौन-सा कैपेसिटर है, तो ये देखिए एक हैवेल्स का कैपेसिटर है जो कि हमने फ़ैन के अंदर में लगाया है, नॉर्मल स्पीड चल रहा है और इसकी लॉन्ग लाइफ़ भी नहीं होती है। इससे अच्छा जो पुराना कंपनी है, केल्ट्रॉन कंपनी का जो कैपेसिटर है फ़ैन के लिए बहुत बेस्ट होता है, इससे स्पीड भी अच्छी आएगी और ये लॉन्ग लाइफ़ होता है, जल्दी ख़राब नहीं होता है। अगर हैवेल्स और केल्ट्रॉन के बीच में हमें कैपेसिटर को चॉइस करना है, तो कभी भी हम केल्ट्रॉन का कैपेसिटर चॉइस करेंगे।